पहले ये वीडियो देखें, उसके बाद में हम कुछ कमेंट करेंगे। भाई देख, या बंदे की गलती ना, ड्राइवर भाई की। देखो भाई, मैं वो टाइम पहले वीडियो बना रहा हूँ, उनकी गाड़ी टच हो सके। भाई या बंदा की गलती ना, याद बेचारे जान दो तो ही बेहतर है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को पेट्रोल पंप है ना जो, उस पर डीजल डलवा रहा बंदा। भाई तुम्हारी गलती ना, मेरी तरफ से भी बिल्कुल, क्योंकि मैंने पहली वीडियो बन रही मेरी, और इन बंदा ने कही कि जान दे, कोई दिक्कत ना। बस तो भाई तेरे डीजल डल गो जान दो, फिर इसको भाई बोल दो, क्या कर सको भाई। भाई नहीं, इसने देखो डीजल डल चुका था जब ने ब्रेक, यानी गाड़ी पीछे ले सके भाई। वहां की गलती तो ना भाई, अगर वहां पे आओ तुम इंसाफ पे, तो भाई वहां जान दो भी बिल्कुल।